सर्दी जुकाम और खांसी से परेशान हैं? चलिए बनाते हैं एक साइंस बेस्ड काढ़ा। 1 कप पानी में डालिए 1 इंच अदरक, इसमें जिंजराल होता है जो एंटी इन्फ्लामेटरी है। 4-5 तुलसी की पत्तियां जिनमें एंटीवायरल प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, और आधा चम्मच काली मिर्च जिसमें पिपरिन होता है जो कंजेशन को खोलने में मदद करता है। इसे 3-4 मिनट उबाल कर छान ले। अब इसमें डालें 1 चम्मच शहद। रिसर्च कहती है कि शहद खांसी को नेचुरली सूखे करता है। ध्यान दें, 1 साल से कम बच्चों को शहद ना दें। आपका साइंटिफिक और इफेक्टिव काढ़ा तैयार है। इसे दिन में 1-2 बार पिएं और राहत महसूस करें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर सब्सक्राइब करें।